हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है आकाश। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो आप लोगों तक आसानी से पहुंच सके। अगर आप कोई भी सिरप या दवाई या मेडिसिन कुछ भी लें, बिना डॉक्टर की सलाह के बिना ना लें। एक डॉक्टर ही आप लोगों को बता सकता है उस दवाई का मुख्यतः क्या उपयोग होगा। दोस्तों, मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ CCJ प्लस सस्पेंशन सिरप। ये मैंगो फ्लेवर में है। इस सिरप का मुख्यतः उपयोग बुखार, सर्दी, खांसी, जुकाम आदि में किया जाता है। इस सिरप की उत्पादन तिथि अगस्त सन 2021 है एंड एक्सपायरी डेट जुलाई सन 2023 है। इसकी MRP रेट 60 रुपये है। ये सिरप पैरासीटामोल युक्त है। देखिए दोस्तों, मैं अब आप लोगों को इसे खोल कर दिखाता हूँ। ये 1-1.5 साल के बच्चों के लिए है। देखिए दोस्तों, ये ml लिखा हुआ है। इस पर कितना ml किसको देना है, बच्चे के वजन के हिसाब से देना होता है। ये कितना ml है या बच्चा कितने साल का है, उसी हिसाब से सिरप को दे सकते हैं। CCJ प्लस सस्पेंशन।